हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल देसी उपचार और मैं हूं आपकी फ्रेंड सोनिया। आज मैं आपको बताऊंगी काली खांसी को दूर करने के कुछ आसान और घरेलू उपाय। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। चने के दाल के बराबर पिसी हुई फिटकरी को गर्म पानी से रोजाना 3 बार लेने से काली खांसी जल्द ही ठीक हो जाती है। काली खांसी को जड़ से खत्म करने के लिए 50 ग्राम मूली का रस और 50 ग्राम गन्ने का रस का सेवन जरूर करना चाहिए। एक अमरूद को गर्म बालू या राख में सेककर सुबह शाम खाने से काली खांसी या किसी भी प्रकार की खांसी जल्द ही ठीक हो जाती है। रात में 4 से 5 बादामों को पानी में भिगोकर रख दें। सुबह इन बादामों को पहले छील लें, फिर इसे लहसुन की एक कली और मिश्री के साथ पीसकर इसका सेवन कुछ दिनों तक रोज किया जाए तो आप देखेंगे आपको काली खांसी से जल्द ही छुटकारा मिल जाएगा। जंगली अजवाइन का रस, सिरका और शहद तीनों को बराबर मात्रा में मिलाकर 1 चम्मच रोजाना दिन में 2 बार सेवन करने से काली खांसी जल्द ही ठीक हो जाती है। तो ये थे दोस्तों काली खांसी को दूर करने के कुछ आसान और घरेलू उपाय। अगर आप भी किसी हेल्थ, ब्यूटी या बेनिफिट से रिलेटेड कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।